बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फ़िट फाट हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डेल लेटीट्यूड E5470 की हार्ड ड्राइव या SSD को रिप्लेस करना सीखेंगे। तो मेरे पास एक डेल का लैपटॉप है जिसका मॉडल है डेल लेटीट्यूड E5470, और आज हम देखेंगे कि इसकी हार्ड ड्राइव कहाँ पे लगी होती है और इसको हम कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। इसकी हार्ड ड्राइव चूँकि इसके बैक साइड पे लगी होती है, तो इसलिए इसके लिए बैक कवर को हम सबसे पहले खोल के उतारेंगे। यहाँ पे एक जैसे 8 स्क्रूज लगे हुए हैं जो कि पूरी तरह उतरते नहीं है, बस सिर्फ हमें खोलने पड़ेंगे। इन सबको खोल के अब इस टाइप की कोई फ्लैट चीज़ हो, अब जैसे कि ये माइनस का मेरे पास जो स्क्रू ड्राइवर है, यहाँ पे एक छोटा सा निशान है, ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर इसको घुसा के ऊपर की तरफ उठाएं और ये ख़ुद से ना ऊपर की तरफ आ जाएगा। ले जनाब, ये उतर गया। इसको साइड पे रख दें। यहाँ वैसे तो डिफरेंट कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं बैटरी है, फ़ैन है, हीट सिंक है, यहाँ रैम लगे हुए हैं, ये डब्ल्यू लेन है। यहाँ पे कॉर्नर पे इस मशीन की जो SSD है वो लगी हुई है। तो अब हम इसको यहाँ से निकाल के वो जो मैं दूसरी लेके आया हूँ उसको लगाएंगे। ये यहाँ नीचे चिपकी हुई होती है एक डबल टेप के थ्रू। ये जनाब निकल आए। ये कन्वर्टर है जो कि इस SSD को मदरबोर्ड के साथ अटैच करती है। कन्वर्टर को हम उतार देते हैं क्योंकि ये दूसरे SSD के साथ लगाएंगे। और ले जनाब, ये दूसरी वाली 256 GB की SSD है। इसको अब हम इंस्टॉल करेंगे। SSD HDD और एक M2 टाइप की भी SSD आई हुई है। ये क्या चीज़ें होती है, इसमें क्या फ़र्क है, उस पर इंशाल्लाह मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा तो आपको समझ आ जाएगी। कन्वर्टर के इंटरफेस को वापस अपनी ही पोर्ट पे लगाएं और ले जनाब, आपकी हार्ड ड्राइव इंस्टॉल हो गई। वापस अपने बैक कवर को लगाएं और सारे स्क्रूज टाइट कर दें। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह पसंद आ गई होगी। अगर आप पहली दफ़ा मेरे चैनल पे आए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में लगे बेल के बटन पे भी क्लिक मारें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और साथ में वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।